आपको पता है असम के जतिंगा गांव में सितंबर से नवंबर के बीच रात को एक ऐसा खौफनाक मंजर होता है जो किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी। इन 3 महीनों में वहां रात को 7 से 10 बजे के बीच कई सारे पक्षी आत्महत्या कर लेते हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि पक्षी सूर्योदय होने के कारण पक्षी घरों की ओर आकर्षित होते हैं, पर कोहरे के कारण वह घरों से टकरा जाते हैं। पर वहाँ के लोगों का मानना है कि पक्षी किसी चीज की तरफ आकर्षित होकर आत्महत्या कर लेते हैं। आपको क्या लगता है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर